1 रुपए के सिक्का का आज नया जन्म होता है और वो एक दुकान पर होता है और वहाँ सारे नोट मिलकर उसका मजाक बनाते हैं और तभी वहाँ पर 2000 का नोट आ जाता है और सबको शांत कर देता है। दुकान पर बहुत सारे कस्टमर आते हैं लेकिन वो सभी नोटों से लेन देन करते हैं और 1 रुपए के सिक्के को कोई नहीं लेता है। फिर एक दिन एक कस्टमर 100 का नोट देता है और 99 रुपए का सामान लेता है। फिर दुकानदार 1 रुपए को देने के लिए हाथ आगे करता है लेकिन वो सिक्के की जगह एक चॉकलेट को दे देता है। फिर सारे नोट सिक्के का मजाक उड़ाने लगते हैं। फिर वो सिक्का गुस्से से वहाँ से चला जाता है और एक गेम की दुकान पर पहुंच जाता है और फिर वहाँ पर ये लड़का गेम खेलने आता है लेकिन उसके पर्स में सभी नोट होते हैं लेकिन ये गेम सिक्के के बिना चलता ही नहीं है। तभी उसे जमीन पर 1 रुपए का सिक्का दिखता है और वो इस सिक्के को गेम में डाल देता है और गेम चालू हो जाता है और उसे वहाँ पर 1 रुपए के बहुत सारे सिक्के दिखते हैं और ये सारे गेम 1 रुपए के सिक्के से ही चल रहे होते हैं। दोस्तों इस सिक्के के लिए एक लाइक तो बनता है।